कल तक न्यूज चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि मौसम विभाग से जानकारी मिली है, दिल्ली में अगले 3-4 दिन तक मूसलाधार बारिश होने वाली है। अरे इतनी बारिश होगी तो मेरे रूम में तो पानी भर जाएगा। एक तो जगह जगह इतने छेद हो रहे हैं मेरे रूम में। मम्मी पापा के पास जाना ही पड़ेगा इस प्रॉब्लम को लेके। अब तो अगले कुछ दिन तक बहुत ज्यादा बारिश होने वाली है। न्यूज में आ रहा था कि 4 से 8 mm तक की बारिश होगी इस बार। है ये बारिश होने वाली है, ये पथरी होने वाली है। 4 mm क्या होता है? 4 लीटर बारिश होने वाली होगी, ये बोला होगा। अरे बारिश भी mm में ही होती है। अच्छा, फिर तो पहले जाके तो कपड़े उतार ला छत से। बहुत सारे कपड़े हैं, मैंने आज ही धोए थे। आज नहीं हो रही, अगले कुछ दिनों में होगी। आप तो बस मेरा रूम ठीक करवा दो, उसमें जगह जगह छेद हो रहे हैं। फाइनेंस डिपार्टमेंट तेरे पापा का है ना, उनसे क्या ले आ गए हो। पापा अगले 2-3 दिन ना बहुत तेज बारिश होने वाली है। आपने मेरा रूम ठीक करवा दो, उसमें ना जगह जगह छेद हो रहे हैं। जब मैं परसों खाना खा रहा था, किसी के पान की पीक की बूंदे ना मेरे खाने में गिर गई उस छेद के थ्रू। मम्मी ने शायद सब्जी में पान का फ्लेवर डाला है। वो तो जब पान की बूंद दोबारा से गिरी ना उस छेद में से, तब मुझे पता लगा। पापा मेरा इस कमरे का कुछ करवा दो पापा प्लीज। ओह, ऐसा हो रहा है तेरे साथ? इसका तो सोल्यूशन है मेरे पास। जिस साइड छेद हो रहा है उस साइड खाना ही मत खाया कर। ये सोल्यूशन है? उस कमरे में तो हर जगह छेद हो रहे हैं। अब मैं खाना लेके इधर उधर नाचूंगा थोड़ी ना। इस बारिश का सोल्यूशन निकालो, वरना इन छेदों से ना मेरे कमरे में पानी भर जाएगा। पता नहीं क्यों होती है ये बारिश। इतनी गर्मी में लोग प्रार्थनाएं कर करके बारिश को बुला रहे हैं, और इसको देखो बारिश को कोसने लग रहा है। बारिश के पानी को तो प्रसाद समझ। और रही बात तेरी दीवार के छेदों की, तो ऐसा करेंगे, दीवार के छेद जहाँ हो रहे हैं वहां पर हम बाल्टियां रख देंगे। 2-3 दिन का पानी इकट्ठा हो जाएगा, हमारी काम आएगा, बिजली का भी बिल कम आएगा। आप ही समझाओ ना पापा को। मैं क्या समझाऊं इन्हें? पिछली बार की बारिश में इन्होंने छत पे ड्रम रख दिया था खाली, और जब पानी भर गया तो 2-3 दिन तक उसी पानी से नहाए और मुझे भी नहलाया। वो मुझे नहीं पता, मेरे कमरे की दीवार ठीक करवा दो बस। और तू बारिश में घर में क्या करेगा है? बाकी बच्चों की तरह बाहर घूम, बारिश का मजा ले। तेरी उम्र में जब मैं था ना, तो जब भी बारिश आती थी तो हम तो गलियों में घूमते थे साबुन लेके। इसी को तो कहते हैं नेचर्स बात। तेरे कमरे में तो मैं इसलिए छेद बंद नहीं करवाता ताकि वेंटिलेशन बना रहे, और गर्मियों में भी तो राहत मिलती है तेरे को उस कमरे में। घर में तो सहाने का साबुन हफ्ते में 1 बार लगाते हो, और बारिश में यूज करोगे आप? पागल नहीं हूँ, अपना नहीं यूज करता था, दूसरों का साबुन यूज करता था हमेशा। आपकी तरह नहीं घूम सकता बारिश में बाहर। मेरा स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड। देख भाई, इस घर में कंस्ट्रक्शन का काम जब शादी होती है तभी होता है। तेरे दादाजी ने मेरी शादी में करवाया था, मैं तेरी शादी में करवा दूंगा। अभी तक तो यही प्रथा चलती आई और यही चलेगी। कौन सी रजवाड़े की फैमिली है जो प्रथा चला रहे हो आप? तो बस एक दीवार में कुछ सीमेंट डालने ही कह रहा। नहीं करवाऊंगा। ठीक है, फिर मैं भी यहाँ नहीं रहूंगा जब तक बारिश चलती रहेगी। मन की बात कह दी। जब कुछ दिन अपने दोस्तों या रिश्तेदारों के यहाँ रहा, जब मौसम ठीक हो जाए तो वापस आ जाइयो। चुन के बाप दिया भगवान ने मुझे। कहीं मैं आपकी सौतेली औलाद तो नहीं हूँ? सौतेली नहीं, खर्चीली औलाद है। जब तक शादी नहीं होगी कंस्ट्रक्शन को भूल जा तू। आप क्या कुछ छेद बंद करवाने के लिए शादी कर लूं? ठीक है, मैं वही करूंगा जो अभी तक करता आया हूँ। क्या? एडजस्ट। और क्या?